सो गाइस, ये थी क्लिपिंग हमारे नेचर की। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज़ सेव योर नेचर, डू योर बेस्ट टू सेव योर नेचर। जहाँ तक भी हो सके आप पेड़ों को ना काटने दें और ना ही खुद काटें। हो सके तो आप प्लांट्स ज़्यादा से ज़्यादा उगाएं, मतलब आप प्लांटेशन करें। आप अपने घर में पॉटेड प्लांट्स रख सकते हो, आप ग्रास खाली जगह पे उगा सकते हो। तो गाइस प्लीज़ सेव योर नेचर। दिस वीडियो वॉज ओनली फॉर द नेचर। तो अगर आपको नेचर से प्यार है तो प्लीज़ गाइस इस वीडियो को शेयर करें और शेयर करके अपना प्यार दिखाएं नेचर की तरफ, क्योंकि नेचर है तो हम हैं, और अगर नेचर नहीं होगा तो आई डोंट थिंक कि हम और सर्वाइव कर सकेंगे। तो थैंक्स गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जो पूरे वर्ल्ड में नेचर के लिए थोड़ी सी मेरी मेहनत थी कि थोड़ा सा नेचर सेव हो जाए। मेरी बस इतनी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ गाइस सेव द नेचर। थैंक्स यू गाइस फॉर वॉचिंग माई वीडियो ऑन माई चैनल द लाइफ वे। टिल देन गाइस, लिव योर लाइफ ऑन स्टाइल।